thank you এই মুহূর্তে আমি এমন একজনের সঙ্গে দাঁড়িয়ে আছি যিনি হচ্ছেন এই ভারতবর্ষের প্রথম বলতে পারেন এবং শেষ বলতে পারেন পোস্ট অফিসের পোস্ট মাস্টার তার সঙ্গে আমরা দাঁড়িয়ে আছি দা নিউজ বাংলার দর্শকদের আমরা দেখাবো যে ভারতবর্ষের প্রথম এবং অন্য দিক দিয়ে শেষ পোস্ট মাস্টার ঠিক কি বলছেন দা নিউজ বাংলা মে আপকা স্বাগত করতে হবে আপ তো চমৎকার হ্যাঁ আপ এক পোস্ট অফিস কা পোস্ট মাস্টার হ্যাঁ এক তরফ ভারত কা फास्ट पोस्ट ऑफिस है और दूसरी तरह से लास्ट पोस्ट ऑफिस भी है जी सर जी आपका नाम क्या है मेरा नाम साहब तो तो आप तो एक मतलब के नया इतिहास क्यों किया जी आप भारत का पहला, पहला जो पोस्ट ऑफिस का उसका मास्टर पोस्ट है तो ये जो कैसा है बहुत अच्छा सर बहुत अच्छा अच्छा यहाँ पे लोग आते हैं पोस्ट करने के लिए आते हैं बाहर की भी आज कल जो बाहर से टूरिस्ट आते हैं वो भी पोस्ट करते हैं लेटर लिखते हैं शौक से अपने रिलेटिव जो होते हैं उनके अच्छा जी सर मतलब टूरिस्ट लोग आते हैं और पोस्ट पोस्ट करते पोस्ट करते हैं हैं सर अच्छा। और यहाँ का रहने वाले भी करते हैं अच्छा अच्छा जी सर जैसे अच्छा। जैसे, जैसे आप सर आ गए के साथ दोस्ती हो गई पीछे फिर लेटर लिखा ऐसे चलते है और ये बताइए ये, ये तो पहला पोस्ट ऑफिस है और ये भी एक अलग नजारा है क्योंकि इधर भारत है उधर पाकिस्तान है बीच में नोदिया इधर नजदीक पाकिस्तान तो खूब कहीं और जगह पर है आज जी जी सर ये दरिया के हर साइड ऐसे ही आते हैं ये कश्मीर के साथ साथ ये फिर आगे से किसी जगह कट जाता है उसी दो, दो, दो दोनों तरफ उनके आते हैं किसी तरफ हमारे आते हैं अच्छा ये बताइए तो अभी पाकिस्तान भारत इंडिया बॉर्डर बोलते हैं कि हमको समझ में आता है कि गोली चल रहा है इधर उधर फाइटिंग चल रहा है इधर क्या होता है नहीं सर इधर तो अमन है अभी पाँच छह साल से बिल्कुल अमन है सर दोनों तरफ से हम भी ये दुआ करते कि अमन रहना चाहिए सर एक दूसरे से लड़कर क्या मिलता है सर कोई सुनिए और ये हम साया मुल्क है दोनों हम भी ये आराम से बैठते अगर इस वक्त ये फायरिंग वगैरह का सिलसिला होता कौन आता कौन जाता हम भी यहाँ से भागे होते जी सर तो इधर भी टूरिस्ट स्पॉट हो रहा है उधर भी टूरिस्ट स्पॉट ये बहुत अच्छा है ये अमन की वजह से हो रहा है सर आप उसमें दो अमन में वो भी फायदा उठा रहे हैं हम भी फायदा उठा रहे हैं हम चाहते हैं और आए बाहर से लोग आए उनकी हम मेहमान नवाजी करें उनसे हमको भी फायदा मिलता है सर हमारे बच्चे जो बेरोजगार है उनको रोटी मिलती है तो ये बहुत अच्छा काम गवर्नमेंट ने रखे सर जो ये चलते आठ दस साल के मैं चौथी जमात में पढ़ रहा था ये दरिया जो इस वक्त इधर से चल रहा है ये नाला खुशी था ये उस साइड से चलता था ये अच्छा। बीच में टाप का नजर आता है झाड़ी वाला उधर हाँ। देखो हाँ। वो, वो ये इधर हमने है अच्छा। क्या सुकूल था इधर आज कोई बोलेगा ये हो सकता है हा? और इधर मकान से जमीन से और बाढ़ आया था चले ला गया दरिया फिर इस तरफ आ गया और पहले इस हमारे इलाके ने आज से पहले पचास साल कोई गाड़ी की रोड नहीं थी हम पैदल चलते देते थे चौपाड़ा जाते थे चौपा से गाड़ी मिलती थी श्रीनगर जाते थे समझ सर तो आज पचास साल में थोड़ा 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 तरक्की हुआ तो आज दस साल में रोड भी आ गई तो रोड आने से गाड़ी तो चलने लगी हमारा हमारा जो को गाड़ी आ गई अच्छा तो रोड आई और पहले टायर बहुत ये थी क्या दिक्कत थी तकलीफ थी हम लोग पहाड़ी से अच्छा हमारा जो बंगाल के दर्शक है ना, हाँ उनके बार, वो के बारे में थोड़ा बताए ना बंटवारा मेरे जन्म ऐसी छोटी उम्र में था, हुआ, उसके बारे में मुझे पता नहीं है अलबतः बता सकता हूँ जब से मैं पंद्रह बीस साल का हुआ था ये दरिया से पार पाकिस्तान था हम लोग किधरे इंडिया वाले तो हमने ऐसी देखा और हमारा इलाका पहाड़ी था इस पैदल आते थे जाते थे बोझ उठाकर कर कंधे पर आज तो आराम से श्रीनगर में आप गाड़ी में बैठे इधर बारह बजे पहुंच गया इस, इस पर क्या पाकिस्तान है ये वादी नीलम है पास ये पूरा पाकिस्तान है पूरा पाकिस्तान है वादी नीलम बोलते हैं वादी वादी लीलम वादी नीलम लीलम वादी लीलम तोहफा और एक भलो कर ख्याल करें देखें উই লাভ নিলাম লেখা আছে নিলাম ভ্যালি পাকিস্তানের সেখানে দুটো পতাকা উঠছে একটা হচ্ছে পাকিস্তানের আর একটা হচ্ছে আজাদ কাশ্মীরের পতাকা পাকিস্তান এখনও এই এলাকাটাকে নিজের এলাকা বলে মনেই করে না সেটা তাদের হাইকোর্টেও জানিয়ে দিয়েছে তাই এখনও দুটো পতাকা উঠছে আজাদ কাশ্মীরের পতাকা এবং পাকিস্তানের পতাকা